और अभी ये सफाई चल रही है हमारे फ़ोन पर की और हमारा टेंट लगेगा उधर और ये बाबा और सब बच्चे मिलके काम करवा रहे हैं और ये रिमशा आपी, ये शाहान साहब। छत की हालत थोड़ी सी ख़राब हो रही है, ये हम लोगों ने बहुत ज़्यादा फैला दिया है। ये पीछे पीछे भाग रही है सबके डंडा लेके, उड़े नहीं। ये इधर हमारा टेंट बन के बहुत अजीब सा लग रहा है, लेकिन ये तो गाइस अब हम लोग जा रहे हैं तैयार होने। अभी टाइम हो रहा है 10:30 बज रहे हैं। अब हम जा रहे हैं तैयार होने। बस तैयार होके फिर हम लोग ऊपर जाएंगे, अपनी बॉनफायर स्टार्ट करेंगे। आई एम रेडी। मैं, अरुमा, आप, शायान, हम लोग सब रेडी हो चुके हैं। बस अब हम थोड़ी देर में जाएंगे ऊपर। बस हमारा जो भी सामान है वो सब हम वो ले के जा रहे हैं ऊपर थोड़ी देर में। अरुमा रेडी हो रही है। ये आप भी रेडी हो चुकी है। आप भी रेडी हो चुके हैं जी। तो हम लोग यहाँ ऊपर आ गए हैं अपने कैंप में। तो ये अब पहले हम फ्राइज़ खा रहे हैं। ये हमारे सैंडविचेस क्या हैं जो हमने खाना पहले से शुरू कर दिए हैं। हम आए थे 12 बजे और अब बज रहे हैं 12:30। तो इस हाफ आवर में ही हमने खाना पीना शुरू कर दिया और अब हम स्पैगेटी खाने वाले हैं। ये आ गई है हमारी स्पैगेटी जो कि मामी ने बना के दी है। अब हमने सोचा कि बहुत खाना पीना कर लिया, अब हम कुछ गेम्स वगैरह खेलते हैं। तो अब हम स्टार्ट करने वाले हैं। ये गेम है, ये एक्चुअली हमने गेम शो ऐसे चलेगा नहीं गेम देखा था जो कि बहुत इंटरेस्टिंग सा लगा। तो हमने सोचा हम भी ये गेम ट्राई करते हैं अपने बोनफायर में। तो ये फर्स्ट टर्न आई है अरुमा की। देखते हैं अरुमा कितना स्कोर करती हैं और कौन जीतता है। अभी तक अरुमा ने एक भी स्कोर नहीं किया। 1 मिनट चल रहा है। फाइनली अरुमा ने एक स्कोर कर लिया। दो स्कोर हो गया। अरुमा का टाइम भी ख़त्म होने वाला है। एक टाइम और जी। अब बारी आ गई है मेरी। देखते हैं मैं कितना स्कोर करती हूँ। अब बारी है आपी की। देखते हैं आपी कितना करती है स्कोर। वैसे फर्स्ट टाइम के लिए हम लोग देखते हैं। अब टाइम है, अभी करो। ओह, तो आपी ने अभी तक एक भी स्कोर नहीं किया। नील, बिल्कुल 0। ट्राई। ओह, नाउ इट्स शायान्स टर्न। शायान को आ नहीं रहा। ये इसको ऐसे खेलता है। तो स्टार्ट।
स्टार्ट। ऐसे नहीं, नीचे वाले को उछालो ऐसे। हाँ, तो फाइनली शयान ने एक स्कोर कर लिया। शयान पता नहीं एक से ज़्यादा स्कोर कर पाएगा या नहीं, ये मुझे तो नहीं लगता। टाइम वैसे भी अब बहुत कम बचा है। तो अब ये मेरा और अरुमा का फाइनल हो रहा है, क्योंकि आपी और शयान तो आउट हो गए थे, हम दोनों के सेम थे, तो इसलिए अब ये मेरा और अरुमा का हो रहा है फाइनल। देखते हैं इसमें कौन जीतता है। 1 हो गया अरुमा का, ये 2, 4 स्कोर हो गया। तो अरुमा का टाइम हो गया है ख़त्म। अब बारी है मेरी, देखते हैं मैं कितना स्कोर करती हूँ। अभी तक एक भी स्कोर नहीं हुआ। ये हाथ लगाया था आपने। अभी टाइम अप नहीं हुआ है। हो गया टाइम। टाइम अप और दोनों का स्कोर सेम। तो उस गेम में तो कोई भी नहीं जीता, हम दोनों का इक्वल था। तो अब ये एक न्यू गेम हमने स्टार्ट किया है। तो ये चल रही है शयान की टर्न। शयान ने एक बॉल ग्लास में डाल दी। तो ये गेम कोई कंपटीशन नहीं हो रहा है, ये तो हम ऐसे ही खेल रहे हैं, जिसका दिल चाहे खेले, जिसका दिल ना हो ना खेले। बट ये वैसे ये गेम भी बहुत मज़ेदार है। तो अब हमने गेम भी ख़त्म कर लिया। तो अब मैं सोच रही थी कि कुछ और करना चाहिए इंटरेस्टिंग सा। 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10। बस ये एक और गेम है, इसमें बनाना था घर ग्लासेस से। स्टार्ट। 1, तो अब आई है आपी की बारी, वो इतना सोच सोच के बना रही है। 5, 6, 7, 8। तो अब आई है अरुमा की बारी, देखना अरुमा कैसे घर बनाती है। 4, 5, 6, 7, 9, 10। बस ये मेरी बारी आ गई और ये लोग इतना जल्दी जल्दी काउंट डाउन कर रहे हैं। 6, 7, 8, 9, 10। बस बस। क्या मैं सोच रही थी हम लोग मिलके सॉन्ग्स गाते हैं, ठीक है? चलो रेडी। एक दिन जो तू ना मिला मुझे, जो तू ना मिला मुझे, दिल को क्या बताऊंगा, दिल को क्या बताऊंगा, समझेगा नहीं, मुश्किल है आगे जिंदगी। काफी हम लोग कितनी बढ़िया फास्ट में गाते हैं, ये तो आप लोगों ने भी देख लिया होगा। खैर अब हम लोग बना रहे हैं कॉफ़ी, क्योंकि बहुत ठंड हो रही है, ताकि थोड़ी सी ये ठंड से हो गई है बहुत बुरी हालत। और हमारी चल रही है कॉफ़ी, ये देखें कॉफ़ी, ताकि थोड़ी गर्मी आए। आप भी तो सोच
इट्स टू कोल्ड गाइस। ये सुबह के 7:30 बज रहे हैं। मेरी अभी अचानक आँख खुली, शयान बाहर आग जला रहा है। बाकी हम लोग ठंड से यहाँ पे सब सो गए थे तकरीबन अज़ानों के बाद। तो अभी बस मेरी आँख खुली तो मैं अरुमा थे, ये लोग बाकी बाहर आग जला रहे हैं दोनों। खैर तो गाइस अभी हम लोग सुबह उठ चुके हैं। हम लोग ठंड में सोए थे तो हम लोग अभी मतलब हम लोग अज़ानों के बाद थोड़ी देर बातें वगैरह की हम लोग सो गए थे। फिर अभी हम लोग जब उठे तो शायद आग लगा चुका था। हम लगा के हाथ सीखे रहा है। अभी मेरी पप्पो मतलब शादी की मामा यहाँ पे बैठी हैं, हमारे साथ हमारे भुट्टे सिखवा रही हैं और हम लोग यहाँ पे हाथ सीखना है। हमारी बहुत बुरी हालत हो रही थी ठंड से, लेकिन अब नहीं। और ये हम यहाँ पे आग में आग सेक रही हैं। अभी बज रहे हैं 7:30 हो रहे हैं टाइम और अभी मैंने पूरा कैंप सेट कर दिया है। अभी हम लोग सो के उठे थे तो ये लोग बाहर आग जला रहे हैं और ये ब्लैंकेट और ये किचन्स वगैरह ये सब सेट कर रहे हैं। यहाँ पे बहुत फैला हुआ है। ये हमारा सामान, ये इनका मोबाइल चाबी। सो गाइस हमने नाश्ता हमारा कंप्लीट पे है। हेलो गाइस, हम लोग खाने वाने से फारिग हो चुके हैं। तो अब हम नीचे जा रहे हैं, हमारी बॉनफायर ख़त्म।